ये एक HP का लैपटॉप है जिसका मॉडल नंबर है 15-R284TU। HP 15 का लैपटॉप है। इसके अंदर मदरबोर्ड लगा हुआ है LAA992P। ये इस लैपटॉप का मदरबोर्ड है। ये मदरबोर्ड बिल्कुल डेड था और बुरी तरह से काला और सारे मॉइस्चर से भरे हुए आईसी थी। इस मदरबोर्ड में बुरी तरह से जला हुआ था। ये देखो यहाँ से आरम पार जला हुआ है। ये इस तरफ देखें तो भी आरम पार आ गया है। ये पूरा ट्रैक ट्रूक जले हुए हैं एकदम, और पूरी रैम की सप्लाई में और सारी जगह शॉर्टिंग हो गई थी। इस बोर्ड के ट्रैक अलग अलग जगह से जोड़ के हमने इसको रिपेयर किया है। अभी ये बढ़िया फर्स्ट क्लास चल रहा है, एकदम डेड था। अब इसको अपन चालू करें। कीबोर्ड भी ये देखो हमने पिन लगा दी इसमें। ये 3 वोल्ट की सप्लाई किसने की? 19 वोल्ट सप्लाई होनी चाहिए इसमें। ये 19 वोल्ट सप्लाई। इसको हमने ये देखो बुरी तरह जले हुए बोर्ड को हमने चालू किया। ये देखो चालू हो रहा है अभी। ये बोर्ड चालू हो गया, इधर मशीन में चालू बता रहा। ये देखो लाइट भी चल गई, इसकी लाइट कुछ की वापस बंद हुआ। ये देखो लाइट चल गई। ये देखो डिस्प्ले आ गया। ये बुरी तरह से जला हुआ बोर्ड था। हर प्रकार के ट्रैक कटे हुए थे। इनको जोड़ के देखो यहाँ होल हो गया। ये देखो होल हो गया। यहाँ पर होल हो गया। हमने ब्लेड से निकाल के इसके सारे ट्रैक अलग किए। इनमें 3-4 परत होती है और ट्रैक जुड़े होते हैं। ये देखो यहाँ से पूरी तरह से जला हुआ पड़ा है। तो ऐसे बोर्ड भी यहाँ रिपेयर हो जाते हैं।